रमज़ान का महीना है और मगरिब या तरावी का वक्त है। आप क़िरत में बिल्कुल महव हैं कि अचानक होता है, चलता है, दुनिया है। लेकिन ये आखिर क्यों होता है? पेट में एक दरिया है तेज़ाब का, जो भी उसमें डूब जाए बच नहीं पाता। मैदा भी अजीब ही चीज़ है, इतना टॉक्सिक रिलेशनशिप बर्दाश्त कर लेता है, आदी जो है। लेकिन मैदे से जुड़ी हुई खाने की नाली इस तेज़ाब की आदी नहीं। कभी जब इस तेज़ाब के दरिया को जोश आता है और वो खाने की नाली को छू जाता है तो वहाँ पर जलन शुरू हो जाती है। इस जलन को आम ज़बान में सीने में जलन या तेज़ाबियत या एसिड रिफ्लक्स कहते हैं। वो सारी चीज़ें जो इस तेज़ाब को बढ़ाकर हमारे खाने की नाली को तकलीफ़ पहुँचाती हैं, वो एसिड रिफ्लक्स कॉज करती हैं। इस एसिड रिफ्लक्स की वजह से डिकार, सीने में जलन, बदहज़मी जैसी कैफियत महसूस होती हैं। उन सारी चीज़ों में कुछ चीज़ें हमारे कंट्रोल में हैं और कुछ चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर। वो चीज़ें जो हमारी कंट्रोल में हैं, उनमें वो सारी चीज़ें शामिल हैं जो हम और आप इफ्तार में बैठ के करते हैं। डीप फ्राइड चीज़ें खाते हैं, मिर्चों वाली चीज़ें खाते हैं, पकौड़े, समोसे, जलेबी, चाट, ओवर ईटिंग करते हैं, चाट मसाला खाते हैं। फिर हमारे बहुत से दोस्त अहबाब, जानते होंगे आप, वो बाहर जाते हैं कि भाई अम्मी अभी हम जा रहे हैं, इफ्तारी हमने कर लिया, अब हम दोस्तों के साथ बाहर जा रहे हैं। और फिर वो क्या करके आते हैं? वो सिगरेट पी के आते हैं। ये सारी चीज़ें जो हमारे कंट्रोल में हैं वो हमारे एसिडिटी को बढ़ा सकती हैं और रिफ्लक्स कॉज कर सकती हैं। इसीलिए बहुत सारे लोगों को ये ज़्यादातर चीज़ें देखने को मिलती हैं ड्यूरिंग रमज़ान, और वो भी स्पेसिफिकली उस वक्त जब वो इफ्तार करके फारिग होते हैं। इन सारी वजूहात के बरक्स कुछ ऐसी वजूहात भी होती हैं जो हमारे कंट्रोल से बाहर हैं। ऐसी सूरत हाल में दवा के ज़रिए एसिड की प्रोडक्शन को रोका जाता है और हमारे सिम्टम्स में बेहतरी आती है। उनमें से कुछ दवाइयाँ आप ओवर द काउंटर तबीयत.pk से भी खरीद सकते हैं। तबीयत.pk है पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑनलाइन फार्मेसी, जहाँ पर आप जो चाहे मंगवा सकते हैं बिना तेज़ाबियत बढ़ाए। वैसे तो खाने पीने पे ध्यान रख के, अपनी आदतों को बदल कर और दवाओं के ज़रिए इसको रोका जा सकता है, लेकिन अगर इन सब से फ़ायदा ना हो तो डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें। हो सकता है इसको किसी और ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो। दिखने में तो ये बहुत छोटी सी बीमारी लगती है, लेकिन इसके कॉन्सिक्वेंसेस लाइफ लॉन्ग हो सकते हैं। लेकिन इसके बारे में हम बाद में कभी बात करेंगे। और अगर इन सब बातों के बाद आपके जहन में फिर भी सवाल आते हैं तो अच्छी बात है। अब तो अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। मेरा नाम है असद खान और ये डॉक्टर साहब।